हेलो दोस्तों, क्या आपके रेडमी फ़ोन में भी आवाज़ की प्रॉब्लम आ रही है? यानी कि आप कोई भी गाना सुन रहे हैं, उसमें आवाज़ तो आ ही नहीं रही है, अगर आ भी रही है, बहुत ही कम आ रही है। या आप यूट्यूब ओपन कर रहे हैं, तो मीडिया ओपन करते हैं, कोई भी वीडियो देखते हैं, तो उसमें जो है आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टोटल 3 सेटिंग्स बताने वाला हूँ, जिन सेटिंग्स को करने के बाद आपके फ़ोन की जो प्रॉब्लम है वॉल्यूम की, वो फिक्स होने वाली है। बस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और हमारे चैनल पे ना आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बटन को ऑन करके रख दें। सबसे पहले आपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद नंबर 1 सेटिंग आपने क्या करनी है, आपने स्क्रॉल डाउन करना है। एसेसिबिलिटी फीचर आपके फ़ोन में होगा, इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन मिलेंगे, विजन एनहांसमेंट, टॉक बैक, हेयरिंग एनहांसमेंट। हेयरिंग एनहांसमेंट पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर जो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, एक ऑप्शन होगा म्यूट ऑल साउंड। यह आपके केस में फ़ोन में हो सकता है ऑन होगा। आपने सिंपली जो नंबर 1 की सेटिंग है, इसको आपने ऑफ कर देना है। ऑफ करने के साथ ही नीचे होगा मोनो ऑडियो, ये आपके केस में हो सकता है ऑफ होगा। आपने इसको सिंपली इसको आपने ऑन कर देना है। ऑन कर देंगे। ये थी नंबर 1 सेटिंग दोस्तों। ये सेटिंग करने के बाद आपने अपने फ़ोन में चेक करना है, हो सकता है आपके फ़ोन की प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो चुकी होगी। नंबर 2 की सेटिंग जो रहने वाली है, आपने फर्दर फ़ोन की सेटिंग में आना है। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक साउंड एंड वाइब्रेशन करके ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेपरेट ऐप साउंड। आपके फ़ोन में हो सकता आएगा एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप, इस तरीके का फीचर मिलेगा। अलग अलग कंपनी के फ़ोन में अलग अलग फीचर रहता है, लेकिन अभी के टाइम में रेडमी फ़ोन में ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। तो आपने सेपरेट मीडिया ऐप साउंड या एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप्स पर उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका हो सकता है ये ऑन होगा। आपने सिंपली इसको क्या है, ऑफ कर देना। मैं आपको बता दूं इसका क्या होता है। जैसे सपोज करो क्रोम और यूट्यूब को मैं सिलेक्ट कर देता हूं, तो इसमें क्या होता है, जैसे मान के चलो मैं एक एप्लीकेशन ओपन करता हूं, तो उसमें जितनी वॉल्यूम है सेकंड में भी उतनी ही होगी। सपोज करो अगर इसमें कम है तो मैं दूसरी में जैसे क्रोम में साउंड मैंने कम रखी है, कोई वीडियो देखता हूं, उसके बाद जाके मैं यूट्यूब पर देखता हूं, तो वहां पर भी साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो सिंपली इस फीचर को भी आपने ऑफ कर देना है। उसके बाद आपने नीचे वॉल्यूम वाले सेक्शन में आना है। वॉल्यूम वाले सेक्शन में आने आपने सारे ये जितने हैं आपने ये आपने फुल कर देने हैं। जितने भी आपको ये फीचर देखने को मिल रहे हैं, आपने ये सारे फुल कर देने हैं दोस्तों। ये तीनों सेटिंग करने के बाद आप बैक आएंगे और एक बार सारे ऐप्स को क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद दोस्तों आप चेक करेंगे आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी होगी। अगर अभी भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई, यानी कि आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो आपके स्पीकर में प्रॉब्लम हो सकती है। नियर बाई सर्विस सेंटर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। देन फर्दर प्रोसेस के लिए वो आपको बता देंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।